Assalamu alaikum students, our today's topic for 11th class is gynoecium. Carpel या pistil भी इसे कहा जाता है. gynoecium होता क्या है? group of carpels together is called as gynoecium. gynoecium is the fourth and last hull of the flower. it is a pivotal part of the flower which is composed of one or more carpels. This carpel may be free or fused, as we have seen in the stamens. When they are free, as in case of lotus rose, they are called apocarps. And when they are fused, as in case of mustard, tomato, lemon, citrus family, they are said to be syncarps. जहाँ तक इस carpel का ताल्लुक है, it has got three parts. The uppermost part, that is a stigma, this one stigma, and this neck like style, and the third basal scroll part is called as ovary. Stigma kya hai? Stigma is basically, it is generally situated at the top of the style. It acts as a receptive organ for pollen grains. After fertilization, ovules develop into as we know, the ovule develop into seed and the ovary matures into fruit. Fertilization kab hoti hai? Jab pollen grains yahan pe aa jaate hain and they fertilizes ovary. To tab jaake ovary jo hai, ye future fruit hota hai actually, aur iske andar jo ovule hote hain that are future seeds. Uske baad niche hai style. Style kya hai? Tube like structure hai. Tube-like structure which connects the stigma to the ovary. This is the style. It connects the stigma to the ovary. It lies above the ovary. A carpel ke andar, it always lies above the ovary. And third part is the basal scroll part, that is the ovary. Basal scroll part of the carpel. This is called as ovary. It is the lower part of the carpel. Carpel ka niche wala hissa hota hai. Which bears one cushion like structure that is called as placenta. Placenta ka taluk jahan tak hai, padha ke humne is bare mein, main ek bar phir aapko ye wazeh karna chahta hu ki jo carpel hoti hai उसके तीन हिस्से होते हैं. ऊपर वाले से को हम स्टिग्मा कहते हैं, विच इज़ ए रिसेप्टिव ऑर्गन फॉर द पोलन ग्रेन्स विच लैंड अपॉन दिस स्टिग्मा. इसके बाद इसके नीचे जो है गार्डन लाइक स्ट्रक्चर, नेक लाइक स्ट्रक्चर, जिसे हम स्टाइल कहते हैं. स्टाइल कनेक्ट स्टिग्मा विद द ओवरी. नीचे जो ये बेसल स्रोन पार्ट होता है, इसको हम ओवरी कहते हैं. ओवरी इज एक्चुअली द फ्यूचर फ्रूट. ओवरी के अंदर ओव्यूल्स होते हैं. ओव्यूल्स जो हैं, जो ये डिंडी है जिसके ऊपर ओव्यूल्स लगे हुए होते हैं, उसको हम फोनिकल कहते हैं. और नीचे वाले हिस्से को, ओवरी को के नीचे वाले हिस्से को, ये कुशन लाइक स्ट्रक्चर होता है, उसको हम प्लेसेंटा कहते हैं. अब जहाँ तक इस कार्पल का ताल्लुक है, इट मे बी ए सिंगल कार्पल इनसाइड ए फ्लावर और इट मे बी मोर देन वन कार्पल. इफ़ इट इज़ ए सिंगल कार्पल इट इज़ कॉल्ड एज मोनो कार्पल कार्पलरी. अगर एक ही कार्पल है तो मोनो कार्पलरी कहा जाता है. अगर एक से ज़्यादा है तो मल्टी कार्पलरी कहा जाता है. अब जहाँ तक ये एक से ज़्यादा हैं, तो ये अटैच भी हो सकते हैं, ये फ्री भी हो सकते हैं. इफ दे आर फ्री जस्ट लाइक दिस, एक से ज़्यादा कार्पल्स हैं बट दे आर फ्री, दे आर नॉट फ्यूज विद ईच अदर. व्हेन दे आर फ्री, दे आर कॉल्ड एज एपोकार्प्स. Free, not attached, just like this diagram, they are called as apocarps. If attached, when they are attached, they are called syncarps. Free, apocarps, attached, syncarps. पहले मैंने क्या कहा, कार्पल जो है ये एक भी हो सकती है, एक से ज़्यादा हो सकती है. अगर एक ही होगी तब इसको कहेंगे हम मोनो कार्पलरी. अगर एक से ज़्यादा होंगी तब इसको कहा जाता है मल्टी कार्पलरी. अब जो ये मल्टी कार्पलरी है, जिसमें एक से ज़्यादा कार्पल्स हैं, ये
फ्री भी हो सकते हैं, अटैच्ड भी हो सकते हैं। अगर ये फ्री हैं जैसे ये इस डायग्राम के अंदर, तब इसको कहा जाता है एपोकार्प्स। अगर ये अटैच्ड हैं, अगर अटैच्ड हैं तो इसकी दो कंडीशन हो सकती है। अटैच्ड हैं ये देखो आप, कॉर्पोररी कॉर्पोरल जो हैं अटैच्ड हैं, ऊपर ऊपर से अटैच हैं, लेकिन नीचे जो स्ट्रक्चर बनाते हैं ये सिंगल ओवरी यानी एक ही चैम्बर बनाते हैं, नीचे एक ही चैम्बर बनाते हैं। अगर ऐसी यानी कि एक ही चैम्बर नीचे बनता है तब इसको कहा जाता है यूनिलॉक्यूलर। ऊपर से तो ये अटैच है, नीचे एक ही चैम्बर बनाते हैं, इसको हम कहते हैं यूनिलॉक्यूलर। अगर एक से ज़्यादा चैम्बर ऊपर से अटैच हैं लेकिन नीचे एक से ज़्यादा चैम्बर बनते हैं, तब इसको कहा जाता है मल्टीलॉक्यूलर। मल्टीलॉक्यूलर एक से ज़्यादा चैम्बर बनते हैं, एक ही एक ही एक ही एक ही बहुत सारे चैम्बर बनते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर बनाया है 1 2 3 4 यहाँ पे बनते हैं, यहाँ पे सिंगल ही बनता है ये देखो।